आखे लखन कुटिल भई भोहे रजपट फरकत नयन दिसोहे कही न सकत रघुबीर डर लगे बचन जनुबान नाई राम पद कमल सिर बोले गिरा प्रमाण। सुना आप सभी लोगों ने एक राजा जनक की वाणी को, अरे राजा जनक की वाणी में तनक भी संयम नहीं रह गया। कह रहे हैं कोई इस धनुष को अरे दो खंडों में परिवर्तित न कर सका। भैया इसको बढ़ाओ, गला खींच रहा है बहुत तेज। कह रहे हैं कि कोई इस धनुष को दो खंडों में परिवर्तित न कर सका। अरे राजा जनक, धनुष का टूटना, दो खंडों में परिवर्तित न होना, इसमें गलती वीरों की नहीं है, इसमें गलती आपकी है, आपकी। अब कहोगे क्या? आपने अपने बंदियों के द्वारा घोषणा करवाई थी, कहा गया कि बोले बंदी वचनवर सुनाऊं सकल महिपाल। घोषणा राजाओं को सुनाई गई, अरे घोषणा दिक्पालों को सुनाई गई, घोषणा महिपालों को सुनाई गई। फिर अपमान वीरों का क्यों? इस बड़े सभा में अपमान वीरों का क्यों? अरे मैंने तो जाना था कि यह मिथिला ज्ञान की नगरी है, मिथिला वेदांत की पाठशाला है, पर मैं ये एक राजा जनक के मुखार बिंदु से क्या सुन रहा हूं कि कोई धरती पर अरे वीर शेष नहीं रह गया। हे भव्य भारत के शिरोमणि, सूर्यवंश के दिवाकर, संपूर्ण ब्रह्मांड के दाता, आज आपके समक्ष अरे योगी जनक के द्वारा ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है। प्रभु क्या यह उचित है? और फिर जिस समाज में, जिस सभा में रघुवंशी का एक अंश तक उपस्थित होता है तो किसी का साहस नहीं होता है कि ऐसे कहे, और फिर जहां स्वयं रघुवंशमणि उपस्थित हूं वहां ये कहा जाए कि वीर भीन मही मैदानी। जिस सभा में, जिस समाज में रघुवंशी वीर होते हैं तो सच्चे योद्धा और सच्चे क्षत्रिय अपमान नहीं सह सकते हैं, और जिनको सुनने की ताप नहीं वो चुप कैसे रह सकते हैं। अरे जनक, तुम्हारी वाक्य रूपी बाणों ने जगा दी चांद की ज्वाला, अरे महाकाली लिए खप्पड़ मांगती मुंड की माला, बचेगी क्रांति भूतल पर अपनी बजरंग बन जावेंगे, करूं जो लक्ष्य बाणों का धनुष के खंड खंड हो जावेंगे। अरे बनाकर कैरों की एक माला कूद डाली है, और सुनते हो वचन ऐसे कि ये धरा वीरों से खाली है। हे प्रभु, अगर आप न उठे तो आदेश करें। हे प्रभु, जो तुम्हार अनुशासन पाऊं, अरे तो कंदुक क्यों ब्रह्मांड उठाऊं, काचे घट चिमटारों भोरी सकऊ मेर मूल के चिंतोरी, तो प्रताप महिमा भगवाना, अरे का बापरो फिराक फिराना, नाथ जान हसायत होई, कौतुक करो अरे बिलो के सोई, कमल लाल चढ़ाऊं, जो जन सत प्रणाम ले धाऊं, तो रहूं छत्रक दंड जिम, तो प्रताप बलनाथ, जाओ न करूं पर शपथ, कर न धरो धर्महाथ, कर न धरो धर्महाथ।